तुम्हारी वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, मे बी बिकॉज तुम साउंड इफेक्ट्स यूज़ ही नहीं कर रहे हैं। एक सिंपल वुश या क्लिक साउंड भी वीडियो को इंस्टेंटली इंगेजिंग बना देता है। फ्री में साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने के लिए जाओ पिक्साबे साउंड इफेक्ट्स पर और या फिर myinstance.com पर। यहाँ पे सर्च करो ट्रांजिशन, टाइप, क्लिक, मीम्स, लिटरली सब मिल जाएगा। बस डाउनलोड करो और अपनी रील्स या शॉर्ट्स में यूज़ करो। नो कॉपीराइट टेंशन। डिफरेंस देखो विद साउंड इफेक्ट और विदाउट साउंड इफेक्ट। Not forget to like, subscribe and comment to my channel. Thank you.